कुछ सीढ़ियों ऊपर में रह रहा था, नीचे उतरा तो मैंने बाथरूम में देखा कि टाइल झड़ रहा है और जो किचन है उसकी दीवारें फटने लग गई। तो फटने लग गई तो मैंने कहा कि ये थोड़ा मामला गड़बड़ हो गया, ये शायद कुछ गड़बड़ हो रहा है। तो धरती के नीचे से आवाज़ कुछ घूम घूम सा आवाज़ आ रहा था, तो लगा कुछ हरकत धरती के नीचे से हो रहा है। मैं ठाकुर सिंह राणा, मेरा गांव मलारी है, लास्ट सीमांत बॉर्डर जहाँ से चाइना शुरू होता है। एक तरफ नीति लगता है, दूसरी तरफ मलारी लास्ट हो जाता है। मेरा कर्म क्षेत्र जोशीमठ रहा है। मेरा कक्षा 8 तक मैं गांव में ही स्कूल में पढ़ा हूँ और उसके बाद मेरे पिताजी ने मुझे गोपेश्वर इंटर कॉलेज में भर्ती कर दिया। वहाँ पे मेरे पिताजी की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं थी। हालांकि मैं 4 साल वहाँ इंटर कॉलेज में पढ़ते रहा, लेकिन मेरे पिताजी की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं होने के कारण मुझे वापस बुला दिया गया, क्योंकि खर्चा पिताजी के पास होता ही नहीं था। पैसों की बड़ी लाचारी थी, बहुत परेशानी थी परिवार में। और मुझे लोगों से कर्जा लेते हुए, एक स्थान है मलारी से पीछे 8 किलोमीटर पीछे, भापकुंड नाम का जगह है, तो पिताजी ने किसी साहूकार से कुछ पैसे कर्जा लेके मुझे वहाँ पे दुकान खोल दिया गया। और रोड तो थी, लेकिन पहले तो आज की तारीख में तो वहाँ पे आर्मी की गाड़ी चलती है, DGBR की चलती थी, लेकिन उस समय जो है सुराई टोटा से आगे कोई गाड़ी नहीं चलती थी। तो मुझे वहाँ पे काफ़ी मेहनत करना पड़ता। मेरे को जो है कि जो सामान होता है सुराई टोटा से पीठ पे लाद के ले जाना पड़ता है। फिर पीठ के लादने के बाद आधे दिन मुझे दुकानदारी करना पड़ता। मुझे बहुत कष्ट और परेशानी हुई, तो मैंने बिल्कुल वो सोचा कि ये काम मेरे से नहीं होगा। फिर परिवार वालों ने ये सोचा कि इसको तो कहीं न कहीं लाइन पे लगाना है। उन्होंने मुझे जोशीमठ में एक होटल खोल दिया। तो होटल में ये होता था कि 2.5 रुपये का खाना होता था और 2.5 रुपये का बिस्तर होता था, और 2 रुपये का जैसे हाफ प्लेट मीट, अंडा या इस टाइप से, मुर्गा या इस टाइप से होता था। तो लगभग उस पर थोड़ी सी मेरी हिम्मत बढ़ी, कुछ पैसे इकट्ठे होने लगे और सन 83 में मेरे परिवार ने मुझे एक ट्रक खरीद के दे दिया। ट्रक तो परिवार का था और उसमें मेरा 500 रुपया मासिक मुझे तनख्वाह दिया गया और कहा कि ये ट्रक को चलाइए। उसमें मैंने रात दिन काफ़ी मेहनत किया और लगभग मैं इस मुकाम में पहुंचा कि एक गाड़ी और ख़रीद लिया जाए। तो परिवार वालों के सहयोग से परिवार वालों ने मुझे एक बस और ख़रीद लिया। लेकिन परिवार वाले चाहते थे कि ये जो बस है ये यात्रा रूट पे चले, लेकिन मैं चाहता था कि नहीं, ये बस जो है वहीं लोकल में चले, क्योंकि उस टाइम क्या होता था कि यात्रा सीजन जब आता था तो वहाँ के लोकल लोगों को कोई गाड़ी वाले नहीं बिठाता था और मुझे उस बात की पीड़ा थी। और मैंने घर से बगावत करके वो गाड़ी जो है कि मैंने सुराई टोटा से गोपेश्वर चलाना शुरू किया। और परिवार वालों को लगा कि इसने बहुत आर्थिक हानि पहुंचा दी है, क्योंकि अगर यात्रा रूट पे चलता तो जो मैंने 12 महीने में उस रूट पे कमाया होगा मेरे परिवार ने, वो शायद 2 महीने में कमाते। तो इसका मुझे खामियाजा क्या भुगतना पड़ा। मेरे परिवार वालों ने मुझे अलग कर दिया और मुझे एक बस दे दिया। मैंने रात दिन मेहनत करी, कभी खाया नहीं, कभी सोया नहीं। और मैंने लगातार मेहनत करने के बाद जब मुझे पृथक कर दिया गया एक बस देने के बावजूद, तो मैंने 8-9 गाड़ियाँ बना दी। उसमें काफ़ी मेहनत किया, बहुत मेहनत किया। और मेरी एक बार ये होती थी 3-4 तो बसें होगी और मेरे वहाँ के लोकल रूट में मेरी पहचान होने लगी। और पहचान होने लगी उसके बाद क्या हुआ कि मैं पंचायत प्रतिनिधित्व मुझे 4 बार, 5 साल का एक टर्न होता है, 20 साल तक मैं वहाँ का पंचायत प्रतिनिधि बना
और मेरा लोकप्रियता ये इतना बढ़ा कि मैं जो हूँ कि ज्येष्ठ प्रमुख बन गया, फिर ब्लॉक प्रमुख बन गया। फिर उसके बाद जो है कि एक जो ट्रांसपोर्ट कंपनी सीमांत सहकारी संघ लिमिटेड, उसका विस्तार तब उत्तर प्रदेश होया करता था, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में उसका विस्तार था आपका दिल्ली से लेके, और तमाम 4 धाम यमुनोत्री, गंगोत्री, बद्रीनाथ, केदारनाथ, ये इसमें विस्तार था। उसका चेयरमैन बन गया। उसके चेयरमैन बनने के बाद मैं लगभग किसी राजनीतिक पार्टी से मैं जुड़ गया। वहाँ पे कई दायित्वों का मैंने निर्वहन किया, और निर्वहन करते हुए मेरी लोकप्रियता बढ़ती गई। और जब मैं ब्लॉक प्रमुख बना तो मुझे लगा कि ये जो मेरे ट्रांसपोर्ट का काम है मेरा हाथ से निकलते जा रहा है, और मैंने जो है कि वो ट्रांसपोर्ट का काम कम करने की वजह से होटल का कारोबार शुरू कर दिया मैंने। और मैंने होटल का काम शुरू कर दिया, और होटल बनाते बनाते मैं जो विगत ये आपदा जो जोशीमठ में आई, तब तक मैंने लगभग 7 मंजिला होटल तैयार कर चुका था। मैं लगभग मेरे 28 कमरे ऐसे थे जो बिल्कुल आधुनिक साज सज्जा से सुसज्जित थे, और काफ़ी मतलब कमाई जो मेरा ऑनलाइन व्यवसाय था काफ़ी अच्छा चलने लगा, काफ़ी सब होने लगा। और मेरी राजनीतिक दबदबा भी इतनी लोकप्रियता के साथ मेरा चलने लगा कि मुझे दर्जादारी राज्य मंत्री पिछली सरकार में बना दिया गया। लेकिन मेरा दुर्भाग्य, जब जोशीमठ आपदा आया तो सन 22 दिसंबर की बात है, पूरी जोशीमठ बाज़ार में ये चर्चा चला कि भाई देखो ऐसे कि 2 होटल मिल रहे हैं आपस में। तो मुझे लगा कि 2 होटल मिल रहे हैं, तो मैंने देखा, कई बार देखते रहा मैं, तो ऐसा लग रहा मेरा मन में भ्रम हो गया, कोई नहीं मिल रहा। लेकिन क्या करना है, मैं अपने होटल में जो है कि स्टेट लेवल सॉल जिसको बोलते हैं वो लटका दिया मैंने। तो लगा मेरा होटल तो सीधा साधा है, सीधा खड़ा है, लेकिन दूसरे होटल में थोड़ा ऐसा लगा प्रॉब्लम आ गया। तो उसके बाद 27 दिसंबर 1922 को सरकार द्वारा मुझे एक नोटिस थमा दिया जाता है कि आपका होटल जो है कि यात्री रुकवाने के लिए और रहने लायक योग्य नहीं है, इसलिए धारा फलाना के अनुसार आपके होटल में यात्री रुकवाने और उसमें रहने के लिए प्रतिबंध किया जाता। तो मैंने सरकार से बोला, भाई देखो मैंने तो स्टेट लेवल लगा रखा है, सॉल लगा रखा है, कहीं भी मेरा झुका नहीं है। लेकिन क्या होता है कि उसके बाद मैंने अपने बच्चों को फ़ोन किया कि मैं यहाँ परेशानी में आ गया अपनी, और यहाँ सब खत्म होने वाला है। मेरे सारे बच्चे आ गए, तो ऐसा लगा कि कुछ नहीं हो रहा, शायद सरकार कुछ दिन बाद दे देगी, होटल खोलने की इजाज़त दे देगी, और पुनः मेरा जो जीवनचर्या है पुनः ऐसी शुरू हो जाएगा। और सारे बच्चे लोग वापस आ गए, और मेरी पत्नी वापस नहीं आई, क्योंकि उन दिनों मैं अकेला रह रहा था, पत्नी भी यही देहरादून में रह रही थी। तो पत्नी ने कहा मैं नहीं जाऊंगी, बच्चे लोग सब आ गए। तो 2 तारीख रात 2 बजे मुझे नींद आ गया, और मेरी पत्नी को नींद नहीं आ रहा था। तो उन्होंने मुझे जगाया और कहा कि यहाँ कुछ आवाज़ हो रही है। तो मैं जागा, मैं मतलब कुछ सीढ़ियों ऊपर में रह रहा था, नीचे उतरा तो मैंने बाथरूम में देखा कि टाइल झड़ रहा है, और जो किचन है उसकी दीवारें फटने लगी। तो फटने लग गई तो मैंने कहा कि ये थोड़ा मामला गड़बड़ हो गया, ये शायद कुछ गड़बड़ हो रहा है। तो धरती के नीचे से आवाज़ कुछ घूम सा आवाज़ आ रहा था, तो लगा कुछ हरकत धरती के नीचे से हो रहा है। तो हम लोग रात को जो है पूरा पड़ोस में मैंने फ़ोन किया, और मेरी पत्नी और मैं रोड में आग जलाए हमने। तो रात भर हम लोग उसी आग के सहारे रहे, और किसी बच्चों ने हमारी वीडियो बना दिया। उसमें हो सकता मैं और मेरे साथी सरकार को कोस रहे होंगे या प्रशासन को कोस रहे होंगे। तो वो जो वीडियो फर्स्ट बना
वो जो सोशल मीडिया में वायरल हुआ, तो उसी वीडियो के अनुसार जो है कि सारे नेशनल इंटरनेशनल मीडिया का वहाँ आना शुरू हो गया, और आना शुरू हो गया। बहुत मतलब परेशानी होगी, हम लोग वहाँ रह नहीं सकते थे। पहले दिन एक रिश्तेदार के यहाँ शरण लेना पड़ा, दूसरे दिन फिर दूसरे रिश्तेदार के यहाँ शरण लेना पड़ा, और अपनी जो है कि मुश्किल होगी, जीवन यापन का समस्या खड़ा हो गया। रात कहाँ रहेंगे, क्या खाएंगे, क्या पहनना है, बिल्कुल होश नहीं है हम लोगों को। तो फिर नायब तहसीलदार आए, उन्होंने कहा आप लोग जो है कि ये आपदा राहत से उपबंध में चले जाइए, नगर पालिका में आपके लिए राहत शिविर का इंतज़ाम किया गया। तो हम लोग वहाँ चले गए। उसके बाद में लाखों बोलते रहा भाई मेरे होटल के दाएं बाएं तो पूरा क्रैकिंग हो गया, नीचे मंजिल में तो हो गया, लेकिन फिर भी आप देखिए अगर कुछ इसका लोड हल्का करना चाहो तो कर सकते हैं, लेकिन सरकार नहीं मानी। और ठीक 10 तारीख को मैंने देखा पूरी कम से कम कई सौ पुलिस और जितने भी CBRI की टीम, जितना उत्तराखंड से प्रशासनिक अधिकारी वहाँ पे आए थे, पूरा होटल को घेर दिया गया। और ऐसा लग रहा था कि कोई आतंकवादी को पकड़ने हैं। मैं लेटा हूँ, मैं रो रहा हूँ, मेरे बच्चे रो रहे हैं, मेरी पत्नी रो रही है, और वो लोग मेरे को घसीटने की कोशिश कर रहे हैं कि आप चले जाइए, ये होटल का जो है इसको ध्वस्त करना है। क्योंकि 10 तारीख को उन्होंने नोटिस फिर दूसरा जारी कर दिया कि आपका होटल धारा इतने के अनुसार इसको तोड़ दिया, ध्वस्त करना पड़ेगा। अगर नहीं करेंगे तो इसमें और लोगों को भी जान माल का खतरा हो सकता है। तो हमने लगभग 4-5 दिन उसकी हम सुरक्षा करते रहे होटल की। मतलब हमें पता था कि टूटना तो है ही, उसने सरकार को तोड़ना भी चाहिए, लेकिन हम ये चाहते थे कि भाई देखो ऐसा है कि आपदा की वजह से हम तो पूरे बर्बाद हो रहे हैं, हमारा जीवन यापन बिल्कुल ख़त्म होने की ओर जा रही है, हमारा जो है कि सामान बर्बाद हो रहा है। तो हमने सरकार से ये जानना चाहा भाई देखो आप तोड़ लीजिए, कोई बात नहीं है, लेकिन हमारा जो मुआवजा होता है, जो प्रतिकर होता है, कम से कम इसको तो क्लियर कर दीजिए। तो उसके बाद हम रोकते रहे। 11 तारीख को माननीय मुख्यमंत्री जी के सचिव की अध्यक्षता में एक बैठक होती है, और मैं जो उस दिन की कार्रवाई है उसमें कॉलम 3 में मैंने एक बात उठाई कि देखिए साहब, देखो हम तो तोड़ने के लिए तैयार हैं, ध्वस्तीकरण के लिए तैयार हैं, लेकिन कम से कम आप ये तो बता दीजिए भाई आपका मुआवजा, आपका प्रतिकर होगा क्या। तो जो मुख्यमंत्री जी के सचिव जी थे, उन्होंने आश्वासन दिया, उन्होंने कहा कि आपको मार्केट रेट के अनुसार आपको प्रतिकर दिया जाएगा और आप जो है निश्चिंत रहें। तो हम ध्वस्तीकरण के लिए बिल्कुल तैयार हो। और हमारे सामने 1-2 दिन बाद हमको होटल से धमका करके, चमका करके, और हमको बिल्कुल वहाँ से हटा दिया गया और होटल टूटना शुरू हो गया। लेकिन कोई बात नहीं, होटल टूट गया, इस प्रतीक्षा में रहे भाई हमारा ज़रा कोई आर्थिकी हमारी कुछ ठीक कर लेगी सरकार। लेकिन 22 फरवरी को एक आपदा विभाग का एक जियो जारी होता है, और उसमें देखा कि जो घरेलू जो भवन है उन पे तो पूरा मुआवजा देने की बात कही गई, लेकिन व्यावसायिक जो प्रतिष्ठान है उसमें सिर्फ जो है प्रथम 50 लाख पे 17.5 लाख, और उसके बाद 10%, उसके बाद 10% देने की बात कही गई है। और हमको असहमति हुई उसमें, हमने उनको लिख के दे दिया भाई देखो ऐसे कि इतने कम, हम लोगों का तो व्यवसाय था, हम लोगों ने GST दिया, इनकम टैक्स दिया, गवर्नमेंट को कंधे से कंधा मिलाते हुए हम लोग चलते रहे, हमने तमाम प्रकार के हम टैक्स दे रहे हैं। आज हमारा एक तो व्यवसाय ख़त्म हो रहा है और एक हम बेघर हो रहे हैं। बेघर हो रहे उसमें जो है कि
अपने जिला के प्रभारी मंत्री जी आए हैं हमारे, जहाँ पे आश्रय नहीं था नगर पालिका में, कहने लगे राणा जी सब ठीक हो जाएगा। उसके बाद में लगभग तमाम मंत्रियों से मिला, मुख्यमंत्री जी से मिला, आश्वासन मिलते रहा। हमारा जो है कि होटल का इंश्योरेंस भी था। होटल इंश्योरेंस क्या है कि एक कंपनी से तो मैं खुद करा रहा था और दूसरी कंपनी से जो बैंक का लोन था बैंक वाले करा रहे थे। और फिर उसके बाद ये हुआ कि भाई देखो आपने जो है कि 2 कंपनियों से इंश्योरेंस किया है, आपने तथ्य छुपाया है। अरे हमने कहा भाई देखो ऐसा है कि हम इंश्योरेंस के एक्सपर्ट तो है नहीं जो हम छुपाएंगे, हम तो जानते नहीं कुछ। हम तो ये चाह रहे थे कि भाई हम 2 जगह से मिलेगा। और दूसरे जगह का जब बैंक में हम लिख के ये देने गए कि आप EMI जो है कि जो किस्त है हमसे नहीं दिया जाता है, क्योंकि जो प्रॉपर्टी मॉर्गेज था आपके लोन के अंदर वो सारा ध्वस्त हो चुका है। तो वहाँ से पता चला कि तुम्हारा जो है कि यहाँ से भी इंश्योरेंस है। तो आज तक न तो सरकार ने कोई हमको 1 पैसा दिया, न तो इंश्योरेंस ने ही 1 पैसा दिया। अब आप समझ सकते हैं ये तो जो मानव दृष्टि से बहुत अन्याय और बहुत मतलब जुर्म है ये। अरे भाई देखो ऐसे कि हमारा तो सब कुछ ख़त्म हो गया। उस समय तो हमारा तो ये स्थिति हो रही थी कि हमने तो कम से कम 1 महीने तक कपड़े पहनने का हमको होश नहीं, 1 महीने तक हमको खाने का होश नहीं। लोग घर से रिश्तेदार बना के खाना ला रहे हैं और वो खाना खा रहे हैं। किसी के कुछ हो रहा, कुछ इस प्रकार से हमारे जीवन यापन हो रही है। लेकिन मैं ये बता देना चाहता हूँ सभी भाई बहन जो भी इसको देखेंगे, तो मेरे ये बता देना चाहता हूँ कि देखिए ऐसा है कि आप लोगों को एक ही जगह पे इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। क्योंकि मेरी गलती ये थी कि मैं सिर्फ एक जगह पे इन्वेस्टमेंट करते रहा। शायद कहीं दूसरी जगह पे भी करता तो शायद मेरा सारा हो जाता है।